नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश शर्मा, ऑस्टियोपैथ एंड फिजियोथेरेपिस्ट। आज फिर आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा कि सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के पेशेंट के अंदर कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम सिर्फ यही चर्चा करने जा रहे हैं कि जो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस की बीमारी है, इसके अंदर कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट कितना इफेक्टिव है। क्या कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट पेशेंट के अंदर नुकसान भी कर सकता है? तो ये सब समझने से पहले हम थोड़ा सा एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस का रिव्यू लेते हैं कि ये बीमारी है क्या और ये बॉडी के किन किन पार्ट को किस लेवल तक अफेक्ट करती है। तो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें हमारा बॉडी का इम्यून सिस्टम, जो हमारी बॉडी की, हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता है, वो शरीर के ही नॉर्मल सेल्स के ऊपर अटैक करना शुरू कर देती है और उनको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देती है। एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। जिन नॉर्मल सेल्स को हमारा इम्यूनिटी सिस्टम डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देता है, वो सेल्स हमारे स्पाइन के जॉइंट्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, सैक्रोइलियक जॉइंट्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, और इन जॉइंट्स की जो हमारी साइनोवियल मेम्ब्रेन है, जॉइंट कैप्सूल है, या फिर इनके आसपास के जो लिगामेंट्स हैं, उनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के पेशेंट के अंदर इसी वजह से हमारी स्पाइन का और पेल्विस के अंदर एसआई जॉइंट्स का बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होता है। तो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के अंदर HLA-B27 पॉजिटिव आता है। HLA-B27 है क्या? HLA-B27 ऐसा मॉलिक्यूल है जो हमारी बॉडी के नॉर्मल एंटीजन को और बाहर से आने वाले एंटीजन को डिफरेंशिएट करके और हमारी बॉडी के इम्यूनिटी सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है। अगर ये हमारा बॉडी का नॉर्मल सेल है तो हमारी बॉडी उसके अगेंस्ट रिएक्ट नहीं करती है। अगर जो ये बाहर का एंटीजन है तो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। जब हमें कोई इन्फेक्शन होता है किसी तरीके का, तो उसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर कोई ऐसा एंटीजन आता है जिसका स्ट्रक्चर हमारे इन साइनोवियल जॉइंट्स के अंदर, जैसे कि स्पाइन के साइनोवियल जॉइंट्स हैं, साइनोवियल मेम्ब्रेन है और जॉइंट कैप्सूल है और लिगामेंट्स हैं, उनके अंदर जो एंटीजन प्रेजेंट होता है उसके जैसा सेम स्ट्रक्चर होता है। तो हमारा HLA-B27 मॉलिक्यूल क्या करता है, वो समझता है कि जो ये बाहर से एंटीजन आया है वो उसको आइडेंटिफाई करता है और उसको डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देता है। तो उसका स्ट्रक्चर, जो बाहर से एंटीजन आया है उसका स्ट्रक्चर, और हमारे बॉडी के अंदर जो एंटीजन प्रेजेंट है, जो बॉडी के लिए नॉर्मल था, उसका स्ट्रक्चर सेम होने की वजह से वो बॉडी के नॉर्मल सेल्स के ऊपर भी अटैक करना शुरू कर देता है और उनको भी डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देता है। तो जैसे कि ये एंटीजन हमारे नॉर्मली स्पाइन के जॉइंट्स के अंदर, एसआई जॉइंट्स के अंदर, साइनोवियल मेम्ब्रेन के अंदर और जॉइंट कैप्सूल के अंदर और लिगामेंट्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो इन्फ्लेमेटरी चेंजेस आने की वजह से जो हमारे स्पाइन के आसपास के लिगामेंट्स होते हैं, जैसे हमारा एंटीरियर लॉन्गिट्यूडिनल लिगामेंट होता है, पोस्टीरियर लॉन्गिट्यूडिनल लिगामेंट होता है, इंटरस्पाइनस लिगामेंट्स होते हैं, तो ये लिगामेंट्स हमारे कैल्सिफाइड होना शुरू हो जाते हैं। साथ में हमारे जो डिस्क का आगे का हिस्सा है, यानी जो वर्टिब्रा का नीचे वाले वर्टिब्रा के ऊपर की मार्जिन और ऊपर वाले वर्टिब्रा के नीचे की मार्जिन, वहाँ पे इन्फ्लेमेटरी चेंजेस आने की वजह से वहाँ पे बोन की ओवर ग्रोथ होना शुरू हो जाती है, जिसको हम सिंडेस्मोफाइट्स कहते हैं। वो धीरे धीरे ग्रोथ होती जाती है और वो सिंडेस्मोफाइट्स आपस में मिलना शुरू हो जाते हैं।
जिसकी वजह से जो हमारा डिस्क का आगे का और साइडों का हिस्सा है वो भी कैल्सिफाइड होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे स्पाइन की मोबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। हमारे स्पाइन के अंदर कोई मोबिलिटी नहीं रहती और हमारी बैम्बू स्पाइन हो जाती है। जैसे बांस होता है, बांस को आप बिल्कुल भी मोड़ नहीं सकते हो क्योंकि वो बिल्कुल एक हार्ड स्ट्रक्चर है ऊपर से नीचे तक। तो ऐसे ही हमारी स्पाइन की भी फ्लेक्सिबिलिटी ख़त्म हो जाती है और हमारी पूरी की पूरी स्पाइन एक बांस की तरह बन जाती है। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं जब आप बांस के अंदर किसी तरीके का झटका मारने की कोशिश करेंगे तो वो टूट जाएगा। जब इस बीमारी की अर्ली स्टेज होती है, जब हमें बैक पेन होना स्टार्ट होता है, बैक के अंदर हमें स्टिफनेस होना स्टार्ट होती है और हमारे जॉइंट्स के अंदर मोबिलिटी होती है, उस टाइम पे कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। बट एडवांस स्टेज के अंदर जब पेशेंट बिल्कुल आगे की तरफ झुक गया होता है और उसकी चिन बिल्कुल बाहर की तरफ निकल गई होती है, उसकी गर्दन बिल्कुल जाम हो गई होती है, पेशेंट ना इधर देख सकता है, ना उधर देख सकता है, ना पीछे की मूवमेंट कर सकता है, ना आगे की मूवमेंट कर सकता है। और जब पेशेंट सीधा लेटता है तो उसका सर ऊपर की तरफ उठा रहता है, वो सीधा भी नहीं लेट पाता, उसकी गर्दन नीचे नहीं टिकती है, उसका सर नीचे नहीं लगता है। तो वो कंडीशन हमारी बैम्बू स्पाइन वाली कंडीशन होती है। उस कंडीशन में आप कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करने की कोशिश करोगे तो आप पॉसिबिलिटी है कि स्पाइन के अंदर फ्रैक्चर कर डालेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो मैं एक जनरल अवेयरनेस के लिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के पेशेंट के अंदर कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट कर रहे हैं, वो भी एडवांस स्टेज में जाके। तो दोस्तों आपको अगर जो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस पॉजिटिव है तो आप कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करवाने की बजाय आप फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट के लिए जाइए। फिजियोथेरेपिस्ट आपके सॉफ्ट टिश्यू के ऊपर बहुत अच्छा काम करेंगे, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी के ऊपर काम करेंगे, तो उससे आपकी कंडीशन कुछ इम्प्रूव होगी। अर्ली स्टेज में आपकी बीमारी डिटेक्ट हो जाती है तो आप उस टाइम पे कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करवा सकते हैं। उसके साथ साथ आप फिजियोथेरेपी भी करवाइए, आप अपनी फ्लेक्सिबिलिटी को मेंटेन रखिए। मेरे पास जब भी एडवांस स्टेज में कोई पेशेंट आता है एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस का तो मैं उसकी कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट कभी नहीं करता और मैं उसको किसी कायरोप्रैक्टर के पास जाने के लिए मना भी करता हूँ कि आपको कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट नहीं करवानी है, आप फिजियोथेरेपी करवाइए, आप अपनी फ्लेक्सिबिलिटी की तरफ ध्यान दीजिए, आप स्विमिंग कीजिए। जब आपको ये बीमारी डिटेक्ट होती है तो आप स्विमिंग पे फोकस कीजिए। एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के पेशेंट के लिए स्विमिंग एक बहुत ही यूज़फुल एक्सरसाइज है। आप कंटिन्यूअसली स्विमिंग करते रहेंगे, हफ्ते में 2 बार टाइम लगता है 2 बार कीजिए, 3 बार टाइम लगता है तो 3 बार ज़रूर कीजिए स्विमिंग। इससे आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन रहेगी। इसके साथ साथ आप सूर्य नमस्कार कीजिए, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी को बहुत इम्प्रूव करेगा सूर्य नमस्कार। और साथ ही साथ आप फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाइए, वो भी आपकी फ्लेक्सिबिलिटी पे बहुत अच्छा काम करेंगे। तो दोस्तों ये एक जनरल अवेयरनेस के लिए वीडियो है। जब आपको एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस डायग्नोस होता है तो आप किसी अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाइए। आपको अर्ली स्टेज में ही डिटेक्ट हो जाता है तो आप कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट भी करवा सकते हैं। अर्ली स्टेज में आप कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करवाते हैं तो ये बहुत ही इफेक्टिव होती है। अगर एडवांस स्टेज में जाके आप कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करवाते हैं तो वो आपको और भी ज़्यादा प्रॉब्लम में डाल सकती है। यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे वैक्स फैले हुए हैं जिनको एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस की इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, या फिर पैसों के लोभ के लिए वो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के पेशेंट के अंदर कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट किए जा रहे हैं। तो इस चीज़ का कोई लॉजिक नहीं है दोस्तों। तो आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इस जानकारी का लाभ उठा सकें। धन्यवाद।